अगर आप अत्तहियात में बैठ जाते हैं यूं और उठते वक्त आपको घुटने के सामने वाले हिस्से में दर्द होते है, आपको यूं टेढ़ा मेढ़ा होकर उठना पड़ता है, या आप अत्तहियात में जाने लगे हैं और आप बैठने लगे और आपको लगता है ओह नहीं यहाँ पे शदीद दर्द शुरू हो जाती है, तो इसका मतलब यह है कि आपको घुटने के सामने वाले हिस्से में आर्थराइटिस है, पेटेलो-फेमोरल नी पेन है। ये देखिए इसकी एक बड़ी वजह ये होती है कि आपके ये वाले मसल टाइट हो जाते हैं, काफ मसल टाइट हो जाते हैं, हैमस्ट्रिंग टाइट हो जाते हैं। तो सबसे पहले अपने काफ को दिन में गायब स्ट्रेच करें, ऐसे सिंपल 1 2 3 4 5 5 से 6 रेपिटेशन ये कर लें। इसके अलावा इस एरिया को दिन में 2-3 दफा 1 से 2 मिनट का मसाज कर लें। इसके अलावा जब आप बेड पे लेटें तो सिंपल अपने माइंड रखें कैसे आप बैठ के घुटने को नीचे प्रेस करना है और 5 से 6 सेकंड का होल्ड करना है। नी प्रेस करें, 5 से 6 सेकंड का होल्ड करें। इसके बाद इसी पोजीशन में बैठ के पांव खींच के टांग ऊपर उठाएं, 5 से 6 सेकंड का होल्ड करें। 10/2 रेपिटेशन के साथ इन एक्सरसाइज को करेंगे तो आपके 1 से 2 हफ्ते के अंदर ही जो घुटने के सामने वाले हिस्से में नमाज पढ़ते वक्त, अत्तहियात में जाते वक्त, रुकू में जाते हुए दर्द होती है वो खत्म हो जाएगी।